काढ़ा बनाने के लिए हम लेंगे 2 गिलास के करीब पानी। उसके बाद लौंग, इलायची, काली मिर्च, दालचीनी का ज़रा सा टुकड़ा लिया और अदरक लिया, तुलसी के पत्ते, इस सभी को कूट लिया है। सभी को गर्म पानी में डाल दिया और मैंने चाय पत्ती डाल दिया। उसके बाद मैंने शक्कर डाल दिया है। तो शक्कर गलने तक हम इसे अच्छी तरह से पकाएंगे ताकि ये 1 गिलास के करीब पानी हो जाए। उसके बाद मैंने तुलसी के पत्ते साबुत भी डाले हुए हैं। तो देखिए दोस्तों, ये काढ़ा हमारा बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम है तो आप इसे पीजिए, तुरंत ही आराम मिलेगा इसे।